लास्ट तक वीडियो वॉच करे, देखते हैं क्या बनाता है भाई। ग्राइंडर मशीन से इसको धार लगा रहा है ना। हाँ शायद धार ही लगा रहा है। बने रहे लास्ट तक वीडियो में। हमें इसको पूरा रगड़ दिया और इधर बगल साइड से भी चेक कर दिया। माछी परेशान कर रही बहन चोद। अब इसको रगड़ दिया भाई। काटने वाला क्या है, इससे क्या कटेगा भाई। अब इसको चोखा कर दिया। इससे काटेगा क्या भाई, लकड़ी काटेगा। वाह